बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू द इंग्लिश क्लासरूम इन द स्कॉलर्स साइंस कॉलेज वाकेंट। आई एम योर इंग्लिश टीचर अनवर शाज। स्टूडेंट्स, इट इज़ आवर सेकेंड लेक्चर टुडे रिगार्डिंग योर सेकेंड ईयर इंग्लिश। आई होप यू रिमेंबर आवर फर्स्ट लेक्चर in which we discussed the composition of the book, we discussed the paper pattern, and we discussed the distribution of marks in that question paper. So it was totally an introductory lecture regarding your course. Today we are going to start our book. We are going to start our first unit. We are going to start our first lesson. Student, as you know, in our second year book, there are 7 units. We discussed in the previous lecture the whole composition of book, and I told you that there are 7 units in your book, except the final unit that has 2 lessons. All the units have 3 lessons each. And these 3 lessons, first 2 of them are prose and the third one is a poem. So we have in total 20 lessons. In each unit, there is a different theme that we discuss. And in the first unit that we are going to read today, the theme of the unit is vision and mission. But as I told you in the previous lecture, it is a speech. The genre of speech. It is the speech of the Holy Prophet, peace be upon him, that he delivered on the occasion of Hujjatul Wida. I am certain you know what is Hujjatul Wida. The last pilgrimage of the Holy Prophet, peace be upon him, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. It was the only pilgrimage that he performed in his lifetime. And during this pilgrimage, he delivered this farewell sermon. Students, this sermon is of great importance. It is not just a lesson. It is not just a speech. It is a complete code of life that is given to us. So don't take it just as a lesson, just as a speech. Take it as a complete message. It is a comprehensive message that is being conveyed to us through this sermon of the Holy Prophet sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In the storm of ignorance that spreads like the darkness of night, the Prophet's sermon provides the ray of hope and light. So students, it is something very important that we are going to read today. Students, the first sermon of the Holy Prophet is a complete package. It gives directions for all spheres of human life. It provides guidance for the personal matters. It provides guideline for the family matters. It provides direction for the economic and social affairs. It provides guideline for the religious matter. So it is a complete package that has been given to us by our beloved Prophet, peace be upon him, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. This sermon has another significance. This sermon marks the completion of the great mission of the Prophet Muhammad, the mission that he started 23 years back. Here
on the occasion of this sermon, the mission of Islam was completed. Again, this sermon is very important because the Holy Quran was completed during this sermon. The last revelation from Almighty Allah was revealed to the Holy Prophet during this sermon. So students, it is a very important lesson. I hope you will give proper, pure attention to this unit, to this lesson. Before starting the original text that is given in our textbook, I would like to give you the important points of the farewell sermon of the Holy Prophet. So let's see what are the important points of this farewell sermon of the Holy Prophet, and that has been included in our course. I have given all the points in a sequence so that it helps you when you read the lesson. So all the points are in sequence. There are 12 points, and I'm going to read these 12 points for you. The farewell sermon, important points. Number one, regard for others' life and property. Beta, pehla ahem point kya hai hamare is lesson ka? Hazur sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke khutbe ka pehla point kya hai? Regard, ki humne izzat karni hai, ehtiram karna hai dusron ki zindagi ka, dusron ki property ka. Number one. Number two, return of entrusted goods. Beta, agar aapke hawale kisi ne koi amanat ki hai, agar kisi ne aapko koi amanat saunpi hai, to humne us amanat ko wapas karna hai. Individual accountability before Allah. Hame is khutbe mein ye bhi bataya gaya hai ki hamara aakhir ko jab hum is duniya se rukhsat honge to hamara hisab hoga, hamara ehtisab hoga Allah ki zaat ke samne. Abolition of interest, beta, sood ke khatme ke bare mein Nabi Kareem sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne apne is khutbe mein irshad farmaya. Aur ye important point hai, ye economy ke shobe ko deal karta hai. Keeping away from Saturn and sins. Nabi ne bataya hame sallallahu alaihi wa alihi wasallam ki humne shaitan se dur rehna hai, humne gunahon se dur rehna hai. Rights of women, hawateen ke huqooq ki baat ki gayi hai Huzur sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke is khutbe mein ke hawateen ko unke huqooq milne chahiye. Sin of adultery, badkari ka jo guna hai, Nabi sallallahu alaihi wasallam ne ye bhi bataya ki ye kitna bada guna hai aur hame is gunah se bachna hai. Pillars of Islam, Islam ke jo bunyadi sutoon hai, namaz, roza, hajj aur zakat, uski ahmiyat ke bare mein bhi isi khutbe mein hame bataya gaya hai. Human equality and brotherhood. Aur kya bataya gaya hame ki sare insaan barabar hain aur hame bhai chare se zindagi jo hai wo basar karni chahiye. Finality of prophethood. Phir Huzur sallallahu alaihi wasallam ne bataya ki Huzur sallallahu alaihi wa alihi wasallam pe jo hai wo nabuwat ka ikhtitam ho gaya, unke baad koi nabi nahi aayega. Beta, agle point ki taraf hum badhte hain. Legacy of Quran एंड सुन्ना. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने इस आखिरी खुतबे में फरमाया कि वो हमारे लिए वो क्या छोड़ के जा रहे हैं, हमारी लेगेसी क्या है, विरासत में हमें क्या मिला हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से. दो इंपॉर्टेंट चीज़ें बेटा, एक कुरान और दूसरी सुन्नत, और आखिर में फुलफिलमेंट ऑफ द मिशन ऑफ इस्लाम. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को गवाह बना के अपने इस खुतबे के आखिर में लोगों को गवाह बना के कहा कि उन्होंने अपना जो मकसद है, इस्लाम का मकसद, दीन इस्लाम का मकसद, इस्लाम का पैगाम लोगों तक पहुंचाने का मकसद, वो उन्होंने पूरा किया. तो बेटा, ये इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हमारे इस सर्मन के, हमारे इस लेसन के, जो कि हमने अपने इस सबक में डिस्कस करने हैं. तो बेटा, अपनी किताबें खोल लीजिए. हम अपने सेकेंड ईयर के पहले चैप्टर का बाकायदा तौर पर आगाज़ कर रहे हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बेटा, द टाइटल, द फेयरवेल सर्मन. फेयरवेल मीन्स
last, final, hurt me. Done at a time someone is leaving. तो ये farewell sermon था. ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का आखिरी खुतबा है. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो आखिरी हज अदा किया उस मौके पे, लिहाजा फेयरवेल का वर्ड यूज किया जा रहा है. अलविदाई सर्मन, व्हाट इज सर्मन बेटा? सिंपल माना में इट इज अ स्पीच, इट इज एन एड्रेस, बट एक्चुअली इट इज अ रिलीजियस डिस्कोर्स डिलीवर्ड इन पब्लिक. ये बेटा अवाम के सामने की गई तकरीर को खास तौर पे कहते हैं सर्मन, और वो जो कि खास तौर पे रिलीजन पे बेस कर रही हो. सो द फेयरवेल सर्मन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुज्जतुल विदा के मौका पे अदा किया गया आखिरी खुतबा. आई एम स्टार्टिंग द टेक्स्ट. दिस सर्मन द होली प्रॉफिट sallallahu alaihi wa alihi wa sallam delivered on the 9th day of dhul hajj. beta urdu mein hum isko dhul hajj kehte hain, english mein hum isko pronounce karenge dhul hajj, dhul hajj. to english ki pronunciation kya hai? dhul hajj. urdu mein hum isko dhul hajj kehte hain. so delivered on the 9th day of dhul hajj 10 ah 632 CE. बेटा 10 सने हिजरी 10 AH एंड 632 CE. बेटा यहां मैं थोड़ी सी बात डिस्कस करना चाहूंगा इस्लामिक कैलेंडर के हवाले से और ग्रिगोरियन कैलेंडर के हवाले से, और इसमें कुछ एब्रीविएशंस का ज़रूर जिक्र करना चाहूँगा जिसके बारे में बच्चों को कभी ना कभी थोड़ी सी डिफ़िकल्टी पेश आती है कि ये क्या है, और वो गलत अंदाज में कई दफ़ा उनको एक्सप्लेन कर रहे होते हैं. तो पहले हम बोर्ड पे चलते हैं और ज़रा हम ये देखते हैं कि जो ग्रेगोरियन कैलेंडर है, वो कैलेंडर जो कि आमतौर पर राइज है, जिसको हम क्रिश्चियन कैलेंडर भी कहते हैं, जो कि वेस्ट में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है, हम भी वही कैलेंडर यूज़ करते हैं, उसमें कौन कौन सी एब्रीविएशंस जो हैं वो यूज़ की जाती हैं. बेटा फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अक्सर सुना होगा AD. अमूमन बच्चे क्या समझते हैं कि ये क्या है? आफ्टर द डेथ. नो नो, इट डजंट मीन आफ्टर द डेथ. इट मीन्स एनो डोमिनी. लैटिन से लिया गया बेटा, एनो डोमिनी. एनो मीन्स ईयर, डोमिनी मीन्स लॉर्ड. इन द ईयर ऑफ लॉर्ड बेटा, ये वो साल, ये वो साल है जिसमें हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई थी. लिहाजा ये जो हमारा AD जब हम लिखते हैं तो उससे हमारी मुराद वो साल होती है जिस साल में हज़रत ईसा की पैदाइश हुई थी. एनो डोमिनी, फिर बता रहा हूँ, एनो मीन्स ईयर, डोमिनी, डोमिनी मीन्स लॉर्ड. सो इट मीन्स इन द ईयर ऑफ लॉर्ड, उस साल में जिसमें लॉर्ड हेयर मीन्स द क्राइस्ट हज़रत ईसा की पैदाइश हुई थी. फिर हम कई दफ़ा BC यूज़ करते हैं जब हम सन बता रहे होते हैं. BC से क्या मुराद है बेटा? BC से मुराद है बिफोर क्राइस्ट, यानी कि वो ज़माना. ये AD उस ज़माने को शो करता है जो हज़रत ईसा से लेके से बाद में आया. BC उस ज़माने को शो करता है जो हज़रत ईसा से पहले का ज़माना है. लिहाजा हम AD और BC जो है वो यूज़ करते हैं. अब आते हैं यहाँ पर, हमने देखा हमारी इस टेक्स्ट बुक में उसने यूज किया 632 CE. व्हाट इज CE बेटा? CE मींस कॉमन एरा, कॉमन एरा. बेटा ये कॉमन एरा बिल्कुल सेम है जो कि हमने यहां पे AD में पढ़ा. असल में रीजन क्या थी? हम AD से CE और BC से BCE में क्यों चेंज हुए? असल में ये जो AD और BC हैं, ये टोटल क्रिश्चियनिटी पे बेस करते हैं. लिहाजा क्रिश्चियनिटी से जो हट के रिलीजन्स थे, उनको शायद थोड़ा बहुत ये पसंद नहीं था कि वो AD और BC यूज़ करें, खासतौर पे ज्यूज़ जो हैं.
उन्होंने फिर अब कैलेंडर, अपने कैलेंडर में, कैलेंडर वही है ग्रेगोरियन कैलेंडर, वो भी वही कैलेंडर यूज करते हैं, लेकिन जब वो ईयर बताना उन्होंने शुरू किया तो उन्होंने फिर सीई कॉमन एरा, एरा का जो है वो वर्ड्स यूज करने शुरू कर दिए। कॉमन एरा से मुराद सेम वही ईयर है जो कि हजरत ईसा की पैदाइश का बनता है। और उन्होंने बीसी को किस में कन्वर्ट किया, बीसी बिफोर कॉमन एरा, लिहाजा एडी जो है वो कन्वर्ट हो गया सीई में और जो बीसी था वो कन्वर्ट हुआ बीसीई में। तो बेटा ये ईयर्स हैं जो कि इनके साथ हम एब्रीविएशंस देखते हैं, आपको इन एब्रीविएशंस के बारे में जरूर पता होना चाहिए। यहाँ पे एएच है बेटा, दैट इज इस्लामिक कैलेंडर, दैट इज इस्लामिक कैलेंडर आफ्टर हिजरा। एनो हिजरा द ईयर, एनो, एनो से मुराद क्या है ईयर, मैंने यहाँ पे बताया जब हम एएच लिखते हैं तो उससे क्या मुराद है, एनो हिजरा यानी कि हिजरत के साल। तो ये इस्लामिक कैलेंडर है जो कि हिजरत के साल से शुरू होता है। ये 622 ईस्वी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का से मदीना हिजरत फरमाई थी तो उस वक्त से ये इस्लामिक कैलेंडर शुरू होता है। पहला महीना कौन सा है इस्लामिक कैलेंडर का, मुहर्रम, तो मुहर्रम के महीने से ये स्टार्ट होता है। तो बेटा ये चीज़ें आपने जहन में रखनी है। ये जो है ग्रेगोरियन कैलेंडर है, इसकी ये दो ऑप्शन जहाँ पे हैं और फिर ये दो अलहदा से ऑप्शन जहाँ पे हैं, और वो हम जो एएच की बात कर रहे हैं वो हमारा इस्लामिक कैलेंडर है जी। दिस सर्मन द होली प्रॉफिट डिलीवर्ड ऑन द 9th डे ऑफ दुल हज 10 ईयर आफ्टर हिजरा 632 सीई कॉमन एरा इन द यूराना वैली वादी उड़ना। बेटा मैदान अराफात के साथ वाकया ये एक छोटी सी वादी है। इस वादी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना ये खुतबा जो है वादा किया था। इन मक्का एट द एंड ऑफ हिज फर्स्ट एंड लास्ट पिलग्रिमेज टू मक्का। बेटा फर्स्ट एंड लास्ट पिलग्रिमेज, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में सिर्फ एक हज किया, यही उनका पहला हज भी था, यही उनका आखिरी हज भी था। यहाँ पर बेटा आप देखें दो वर्ड्स जहाँ पे लिखे हैं, मक्का स्पेलिंग देखिएगा ज़रा, एम ई डबल सी ए और एम ए डबल के ए एच मक्का। बेटा डिफरेंस ऑफ स्पेलिंग फॉर द सेम सिटी। बेटा मक्का क्या है, मक्का जो है वो मक्का क्यों बना, पहले इसको हम मक्का कहते थे, एम ई डबल सी ए मक्का प्रोनाउंस किया जाता था पहले, इसको स्पेल किया जाता था पहले इसको, अब इसको मक्का एम ए डबल के ए एच के साथ इसको लिखा जाता है, इसके जो है स्पेलिंग चेंज हो गया। रीज़न क्या थी बेटा, मुसलमानों ने खास तौर पर सऊदी अरेबिया की हुकूमत ने जो पिछली सदी थी उसके आखिरी क्वार्टर में ये बात रियलाइज़ की कि जो मक्का है स्पेलिंग एम ई डबल सी ए मक्का, उसके जो मीनिंग है वो क्या है, जरा देखिए क्या मीनिंग है उसके, मक्का अ प्लेस दैट अट्रैक्ट्स पीपल स्पेशली अ मार्केट प्लेस। तो मक्का क्या है, मक्का एक ऐसी जगह को कहते हैं, मक्का ऐसी जगह को कहते हैं इंग्लिश में जो कि बहुत सारे लोगों की तवज्जो हासिल करती है, जहां पे बहुत सारे लोग जमा होते हैं, और किसी खास तौर पर किसी मार्केट प्लेस को हम मक्का कहते हैं। जब हमारा जो शहर है सबसे हमारा मुबारक शहर मक्का, उसके स्पेलिंग जब ये मक्का किए जाते थे तो हमें थोड़ा सा, मुसलमानों को थोड़ा सा फील होता था कि शायद हमारा जो इतना मुकद्दस शहर है उसके लिहाज से ये जो स्पेलिंग है वो मुनासिब नहीं है, क्योंकि ये कॉमन किसी भी प्लेस के लिए मक्का यूज़ किया जा सकता है, जहाँ पर चंद लोग जमा हो जाएंगे, खासतौर पर कोई मार्केट प्लेस होगी तो आप उसको मक्का कहेंगे। लिहाजा मुसलमानों ने फिर ये फैसला किया कि हमारे उस मुकद्दस शहर के स्पेलिंग जो है वो चेंज होने चाहिए, और हम अब मक्का के जो स्पेलिंग है एम ए के ए एच मक्का करते हैं। तो बेटा अब आपने भी यही स्पेलिंग यहां पे यूज करने हैं, मक्का। पिलग्रिमेज, पिलग्रिमेज किसको कहते हैं बेटा, हज, अ जर्नी टू अ सैक्रेड प्लेस फॉर रिलीजन स्पेशली अ रिलीजियस जर्नी। The favorite sermon is mentioned in almost all books of hadith. बेटा हदीस की सारी किताबों में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस आखिरी खुतबे के बारे में बताया गया है।
सही अल बुहारी में, जो हदीस की सबसे मोतबर किताब है, मोहम्मद अल बुहारी, इमाम मोहम्मद अल बुहारी ने हदीस की ये किताब लिखी। तो सही बुहारी में इसका डिटेल से जिक्र आया है। सही अल बुहारी रेफर्स टू द सर्मन एंड कोट्स पार्ट ऑफ इट। इसका कुछ हिस्सा सही बुहारी में कोट भी किया गया है। रेफर मीन्स साइट करना, मेंशन करना, हवाला देना। तो सही बुहारी में इसका कुछ हिस्सा कोट किया गया है। इमाम अहमद इब्न हंबल हैज गिवन द लॉन्गेस्ट एंड परहैप्स द मोस्ट कंप्लीट वर्जन ऑफ द सर्मन इन द मसनद। मसनद भी आप जानते होंगे हदीस की बहुत बड़ी किताब है। ये इमाम अहमद इब्न हंबल की लिखी हुई किताब है और उसमें ये जो खुतबा है बहुत डिटेल के साथ आया है। सही बुहारी में भी है, लेकिन सही बुहारी में इस खुतबे के चंद हिस्से, मुख्तलिफ हिस्से कोट किए गए हैं, लेकिन जो कंप्लीट वर्जन हमें मिलता है वो मसनद में मिलता है। तो बेटा मसनद और सही बुहारी ये हदीस की दो अहम किताबें हैं। आप अपने इस्लामियात के सिलेबस में, इस्लामियात के कोर्स में इनके बारे में पढ़ते रहते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेड द पिलग्रिम्स फ्रॉम मक्का थ्रू द वैली ऑफ मीना एंड अप टू द माउंटेन ऑफ अराफात एंड देन स्टॉप देम इन द वैली ऑफ यूराना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लेड किया, लीड किया, लीड की सेकंड फॉर्म लेड, क्यादत की। पिलग्रिम्स वो लोग जो हज करते हैं, पिलग्रिमेज पे जाने वाले जो लोग होते हैं हम उनको पिलग्रिम्स कहते हैं। वन हु परफॉर्म्स पिलग्रिमेज इज कॉल्ड अ पिलग्रिम, हाजी। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेड द पिलग्रिम्स फ्रॉम मक्का थ्रू द वैली ऑफ मीना एंड अप टू द माउंटेन ऑफ अराफात। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्यादत की मुसलमानों की मक्का से, फिर वो मीना की वादी में आए एंड अप टू द माउंटेन ऑफ अराफात, और फिर अराफात की जो पहाड़ी थी वहां तक पहुंचे। एंड देन स्टॉप देम इन द वैली ऑफ यूराना, वादी उड़ना जो थी वहां पे, जहां पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये खुतबा अदा फरमाया था, फिर उस जगह पे आके उन्होंने तमाम लोगों को रोक लिया। दे स्टूड इन फ्रंट ऑफ हिम साइलेंटली एज ही सैट ऑन हिज कैमल एंड डिलीवर्ड दिस सर्मन। सारे के सारे लोग, सारे का सारा मजमा खामोशी से सुन रहा था जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अपनी ऊँटनी पे सवार थे और ये खुतबा जो है वो इरशाद फरमा रहे थे। बेटा आप जानते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस ऊँटनी का नाम क्या था? कसवा। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की उस ऊँटनी का नाम कसवा था, जिस पे बैठ के हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने वो खुतबा जो है वो डिलीवर किया था। जी, विद अ क्राउड ऑफ ओवर 120,000, 1,20,000 से ज्यादा अफराद का मजमा जो था, पिलग्रिम्स हाजियों का, हज करने वाले लोगों का जो इज्तमा था, विद अ क्राउड ऑफ ओवर 120,000 पिलग्रिम्स, हिज वॉइस कुड नॉट रीच आउट टू ऑल दोज हु वर प्रेजेंट। क्योंकि मजमा बहुत बड़ा था, इज्तमा बहुत बड़ा था, 1,20,000 अफराद जो थे वहाँ पे मौजूद थे, और इतने बड़े मजमे में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ सब तक नहीं पहुँच सकती थी। तो क्या किया गया फिर, ये देखते हैं क्या किया गया। हे देयरफॉर आस्क्ड रबा इब्न उमैया इब्न खलफ हु वाज नोन टू हैव अ लाउड वॉइस टू रिपीट द सर्मन आफ्टर हिम। एक सहाबी थे रबा इब्ने उमैया इब्ने खलफ, उनकी आवाज़ बहुत जानदार थी, बहुत उनकी लाउड वॉइस थी। तो उनसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उनके खुतबे को जो है वो रिपीट करें, टू रिपीट द सर्मन, खुतबे को रिपीट करें आफ्टर हिम, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे, सेंटेंस बाई सेंटेंस, एक एक जुमला, सो दैट एवरी वन कुड हियर, ताकि हर कोई इसको सुन सके। द सर्मन इज एज फॉलोज, खुतबा जो है वो ये है, आफ्टर प्रेजिंग एंड थैंकिंग अल्लाह द होली प्रॉफिट सेड, अल्लाह का शुक्र अदा करने के बाद
और अल्लाह की तारीफ़ करने के बाद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटा यहाँ पे हम अपने पहले हम इस लेक्चर के को अख्तिताम करते हैं। हमारा जो अगला लेक्चर होगा उसमें हम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुतबे को डिस्कस करेंगे। तो बेटा उम्मीद है आपको हमारा आज का जो खुतबा है, मेरा आज का जो लेक्चर है, ये आपको ज़रूर समझ आया होगा। कोई सा भी बेटा प्रॉब्लम होगी तो आप उस प्रॉब्लम को क्यूरी सेशन में डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है बेटा, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफिज़।